आज मैं जो कविता पढ़ने जा रहा हूँ वो बताती है कि जब जनता की पीड़ा शब्द बन जाए तब ऐसी कविता जन्म लेती है। हो गई है पीड़ पर बसी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। आज यह दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, शर्त लेकिन थी कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए। हर सड़क पर, हर गली में, हर नगर, हर गांव में हाथ लहराते हुए लाश चलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, सारी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। मैं सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कभी भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए।